जदों दी भगवंत मान सरकार बनी आ इन्होंने काफ़ी महकमें विच गैर पंजाबियों नूं और दूसरे सूबियां दे नौजवानों नूं नौकरियां दित्तियां ने। अज मेरे कोल जिहड़े तत्थ ने इह पशु पालन विभाग एनिमल हस्बेंडरी डिपार्टमेंट ने कढ़ियां तां पोस्टां सीगियां तकरीबन 605 पोस्टां कढ़ियां सी इन्हां ने वैटनरी इंस्पैक्टर्स दियां और नाल लाइफ स्टॉक सुपरवाइजर्स दियां। उहदे च ऑफकोर्स उन्नियां कुछ राखवांकरण हुंदा लड़कियां दे वास्ते, कुछ जनरल कैटेगरी हुंदा ते कुछ बाकी पोस्टां जिहड़ियां ने ओह रिजर्व कैटेगरी च। तुसीं हैरान होवोंगे कि इह 605 पोस्टां चों 404 नौजवानों नूं नियुक्ति पत्र वंडे ने पिछले दिनां च, उन्हां नूं जॉब्स दित्तियां गईयां। लेकिन सब तो जिहड़ी अफसोसनाक गल है कि आ मेरे को प्रॉपर लिस्ट है, सारी बड़ी लंबी चौड़ी लिस्ट है, वैसे अगर तुसीं देखोगे कई पेजेस की लिस्ट हैगी है, लेकिन आ जिहड़े नौजवान ने सारे, अगर तुसीं लिस्ट नूं बरीकी नाल देखोगे, इस 404 वैटनरी इंस्पैक्टर्स ते लाइफ स्टॉक सुपरवाइजर्स दे विच्चों 134 जिहड़े ने ਉਹ ਹਰਿਆਣਾ ਅਤੇ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੇ ਨੇ। ਬਹੁ ਗਿਣਤੀ ਵੈਸੇ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੇ ਨੇ। ਮਿਸਾਲ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹ ਦਿੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪੇਜ ਪੂਰਾ ਇਹ ਹੈ, ਤਾਂ 37 ਸਿਰਫ ਟੁੱਟ ਇੱਕ ਪੇਜ 'ਤੇ 37 ਸੀਰੀਅਲ ਨੰਬਰਸ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, 37 ਦੀ ਲਿਸਟ ਹੈਗੀ ਆ। ਮੋਟੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਉੱਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਨਾਮ ਹੈਗਾ ਵੀਰ ਭਾਨ, ਵਿਲੇਜ ਪੋਸਟ ਆਫਿਸ ਕਟਵਾਲ, ਤਹਿਸੀਲ ਇਲੇਵਾ, ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਜੀਂਦ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਰਣ ਸਿੰਘ, ਇਹ ਹੈਗਾ ਵਾ ਜੀ ਚਾਹੜ ਵਾਲਾ, ਇਹਦਾ ਹੈਗਾ ਸ਼ਾਹਪੁਰਾ ਪਿੰਡ ਪੋਸਟ ਆਫਿਸ ਅਤੇ ਹਰਿਆਣਾ। ਫਿਰ ਆ ਗਿਆ ਵਿਨੋਦ ਕੁਮਾਰ, ਇਹ ਹੈਗਾ ਵਿਲੇਜ ਅਤੇ ਪੋਸਟ ਆਫਿਸ ਪੀਰਥਲਾ, ਤਹਿਸੀਲ ਟੋਹਾਣਾ, ਫਤਿਹਾਬਾਦ ਹਰਿਆਣਾ। ਸੁਰੇਸ਼ ਕੁਮਾਰ, ਇਹ ਹੈਗਾ ਨਰਵਾਣੇ ਦਾ। ਮਦਨ ਲਾਲ, ਇਹ ਹੈਗਾ ਐਲਾਨਾਬਾਦ ਦਾ। ਸ਼ਿਵ ਚੰਦ, ਇਹ ਹੈਗਾ ਤਹਿਸੀਲ ਡੱਬ ਵਾਲੀ ਹਰਿਆਣਾ ਦਾ। ਲਾਈਕਵਾਈਜ਼ ਈਸ਼ਵਰ ਦੱਤ, ਨਰਵਾਣਾ ਜੀਂਦ ਤੋਂ। ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਕੁਮਾਰ, ਪਿੰਡ ਲਹਿਰੀਆਂ ਹਰਿਆਣਾ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਅਸ਼ੋਕ ਕੁਮਾਰ, ਪਟੇਲ ਨਗਰ ਕੈਥਲ ਹਰਿਆਣਾ। ਇਹ ਲੰਬੀ ਲਿਸਟ ਹੈ। ਕਹਿਣ ਦਾ ਮੋਟੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਮੇਰਾ ਭਾਵ ਆ ਕਿ 404 ਵੈਟਨਰੀ ਇੰਸਪੈਕਟਰਸ ਐਨੀਮਲ ਹਸਬੈਂਡਰੀ ਵਿੱਚ ਰੱਖਣੇ ਸੀਗੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ 134 ਲਿਟਰਲੀ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਕਿੰਨੀ ਬਣ ਜਾਂਦੀ, 20-25-30% ਉਹ ਹਰਿਆਣੇ ਅਤੇ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨ ਰੱਖੇ ਨੇ। ਅੱਜ ਦੀ ਅਜੀਤ ਅਖਬਾਰ ਨੇ ਇਹ ਖਬਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੱਲ੍ਹ ਮੈਂ ਟਵੀਟ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਬਿਜ਼ੀ ਸੀਗਾ, ਮਾਨਸਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਆਪਣੇ ਧਰਨੇ ਵਾਸਤੇ, ਆ ਅਜੀਤ ਅਖਬਾਰ ਨੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਖਬਰ ਮੇਰੇ ਟਵੀਟ ਦੇ ਅਕਾਊਂਟ ਤੋਂ ਚੱਕ ਕੇ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੈਰ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੌਕਰੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਔਰ ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਦੋਸਤੋ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ੋਰ ਮਚਾਉਂਦੇ ਸੀ ਬਦਲਾਵ ਬਦਲਾਵ ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ PSPCL ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਪਾਵਰਕੌਮ ਜਿਹੜੀ ਬਿਜਲੀ ਬੋਰਡ ਆ, ਇਹਦੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਨੌਜਵਾਨ ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਉਦੋਂ ਵੀ ਲਿਸਟਾਂ ਜਾਰੀ ਕੀਤੀਆਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਰਾਜਸਥਾਨ ਅਤੇ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਤਰਜੀਹ ਦਿੱਤੀ। ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਡਾਇਰੈਕਟ ਪਬਲਿਕ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ 'ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਭਰਤੀ ਕਰਨੀ ਸੀ, ਲੱਖ ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ, 75-75 ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਇਆ ਤਨਖਾਹ, 50-50 ਹਜ਼ਾਰ ਤਨਖਾਹ, ਸਾਰੇ ਦਿੱਲੀਓਂ ਲਿਆ ਕੇ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਦੇ ਕਹਿਣ 'ਤੇ, ਰਾਘਵ ਚੱਡੇ ਦੇ ਕਹਿਣ 'ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਰਤੀ ਕੀਤੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। ਔਰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੋਰ ਮਹਿਕਮਿਆਂ ਵਿੱਚ ਨੌਕਰੀਆਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਡੋਮਸਾਈਲ ਦੀ ਸ਼ਰਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲਾਉਂਦੇ ਜਿੱਦਾਂ ਬਾਕੀ ਸਾਰੀਆਂ ਸਟੇਟਸ, ਆਪਣੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋ ਹਰਿਆਣੇ ਅਤੇ ਹਿਮਾਚਲ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਅਤੇ ਰਾਜਸਥਾਨ ਵਿੱਚ ਨੌਕਰੀ ਲੈ ਕੇ ਦਿਖਾਉਣ ਲੈ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਮਤਲਬ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਸਟੇਟ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਇਸ਼ਤਿਹਾਰ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲਾਂ ਲਿਖਦੀ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣਾ ਡੋਮਿਸਾਈਲ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਲਾਓ ਕਿ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਬਸ਼ਿੰਦਾ, ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਵਾਂ, ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 10ਵੀਂ ਜਾਂ 12ਵੀਂ ਜਿਹੜੀ ਆ ਪੰਜਾਬੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਬੇਤਹਾਸ਼ਾ ਨਕਲ ਚੱਲਦੀ ਹੈ। ਆ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਖਿਆਲ ਆ ਨਰਵਾਣੇ ਦੇ ਅਤੇ ਜੀਂਦ ਦੇ ਅਤੇ ਹਿਸਾਰ ਦੇ ਅਤੇ ਹਰਿਆਣੇ 'ਚੋਂ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਜਾਂ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹਿਆਂ 'ਚੋਂ ਇੱਥੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਕੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਆਉਂਦੀ ਹੋਊਗੀ? ਔਰ ਕਈ ਵਾਰ ਇਹ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਕਹਿ ਦਿੰਦੀ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਨੌਕਰੀ 'ਤੇ ਰੱਖ ਲਿਆ ਵਾ, ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਸਾਨੂੰ 6 ਮਹੀਨਿਆਂ ਬਾਅਦ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰ ਦਿਓ। ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਵਾ ਕਿ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਮੁੱਲ ਮਿਲਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜਾ ਮਰਜ਼ੀ ਜਾ ਕੇ ਉੱਥੇ ਖਰੀਦ ਸਕਦਾ ਵਾ। ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਧੋਖਾ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨ, ਔਰ ਉਹਦਾ ਭਗਵੰਤ ਰੋਜ਼ ਸ਼ੋਰ ਮਚਾਉਂਦਾ ਕਿ ਮਗਰਲੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇ ਦਾ ਬੇੜਾ ਗਰਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਨੌਕਰੀਆਂ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਔਰ ਸਾਰੇ ਸਾਡੇ ਨੌਜਵਾਨ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਨੂੰ ਭੱਜ ਗਏ ਨੇ, ਏਜੰਟਾਂ ਦੇ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਕਨੇਡਾ 'ਚ ਰੁਲ ਰਹੇ ਨੇ। ਔਰ ਇਹ ਗੱਲ ਸੱਚ ਵੀ ਹੈ, ਪਰ ਇਹ ਦੱਸਣ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਿਛਲੇ 16-17 ਮਹੀਨਿਆਂ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੌਕਰੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ, ਇਹ ਆਪਣੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਅਤੇ ਲੜਕੀਆਂ ਅਤੇ ਲੜਕਿਆਂ ਨੂੰ ਤਰਜੀਹ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਹੈਗੇ? ਇਹ ਹਰਿਆਣੇ ਅਤੇ ਰਾਜਸਥਾਨ ਅਤੇ ਦਿੱਲੀ ਵਿੱਚੋਂ ਲਿਆ ਕੇ ਭਰਤੀ ਕਿਉਂ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ? ਕੌਣ ਕਰਵਾ ਰਿਹਾ ਵਾ? ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਰਹੀ, ਇੱਕ ਸਿਰਫ ਸ਼ਰਤ ਲਿਖਣੀ ਆ
कि असी फलानिया नौकरियां एडवरटाइज कीतियां, इहदे डोमिसाइल सर्टिफिकेट होवेगा, इहनू बोनाफाइडी पंजाबी होना पवेगा, इहदे कोल 10वीं या 12वीं दा सर्टिफिकेट होना जरूर है पंजाबी पास कीती दा। कुछ नहीं मंगदे ते साडियां नौकरियां जिहड़ियां, और साडे नौजवान इत्थे इन्ने क हताश ते मायूस ने, और सारे ते कैनेडा जा नहीं सकदे मेरे वीरो को, जिहड़े बेचारे उदास होए ने उह सारे नशियां दे शिकार होए ने, जिहड़े नशे अज पंजाब दे विच जिहड़े कहिंदे केजरीवाल के असीं 3 महीनां च नशे खत्म कर देंगे, मेरे अपने हल्के च 2 नौजवान इक्को जगह ते इक्को ही जहर ओवरडोज पी के टीके ला के अपने नसां विच हमीरे ते दयालपुर के दरम्यान मरे पे नजर आए। मैं उन्होंने घरां विच भी जाके आया, तो कल नूं उन्हां दा भोग है 9 तरीक नूं, 2 नौजवान इक्को जगह दे उत्ते। और इस तों इलावा जिहड़े बेतहाशा लड़कियां दे नशे दी वीडियोज आईयां पंजाब दे विच, कि इसलिए असीं बदलाव लैके आए सी, कि इसलिए लोकां ने वोटां पाईयां सी कि साडियां नौकरियां पंजाब दियां तुसीं हरियाणा ते राजस्थान वाले नूं दिओ, तो फिर पंजाब का की बनेगा। और इत्थे बस नहीं, तुसीं हमेशा भुल जाने हो, राज्यसभा बहुत इंपोर्टेंट पोजिशन होंदी है, इन्हां ने राज्यसभा दीआं साडीआं सीटां भी जिहड़े संदीप पाठक ते राघव चड्डा ते पता नहीं किहड़े किहड़े बंदिआं नूं उत्थे दित्तीआं, कोई लब्भा तुहानूं राज्यसभा दा मैंबर जदों लोड़ पैंदी पंजाब दी, लोड़ पैंदी NSA दा विरोध करन वास्ते, कित्थे ने राज्यसभा दे मैंबर? अज रोज़ लोड़ पैंदी पंजाब दे विच नशिआं दी गल उठाउण वास्ते, कित्थे ने राज्यसभा दे मैंबर? अज लोड़ पवेगी सानूं कि गैर पंजाबीआं नूं ते बाहरले सूबिआं दे नौजवानां नूं तुसीं पंजाब विच नौकरियां क्यों दे रहे हो? कित्थे राज्यसभा दे मैंबर? और इत्थे बस नहीं, इस तों इलावा जिहड़ीआं इंपोर्टेंट पोजिशनज आ रहीआं ने, मिसाल दे तौर ते पिछे इन्हां ने रेरा जिहड़ा कि एक एपलेंट अथॉरिटी आ, जिहड़ा जिन्ने डिस्प्यूट गमाडा ते पुड्डा दे विचों अराइज हुंदे ने, उहदा जिहड़ा मैंबर लाउणा सी, उहदा चेयरमैन लाउणा सी, केजरीवाल ने अपना एक कोई उत्थों रिटायर्ड शायद एडिशनल चीफ सैकटरी सीगा, उत्थे सेवा मुक्त हो चुका दिल्ली चों, उहनूं लिया के रेरा दा चेयरमैन लाया, उत्थों ही लिया के रेरा दे मैंबरस लाए ने। और उस तो बाद पंजाब स्टेट एजुकेशन बोर्ड जिहड़ा जिन्हें सानूं पढ़ाई करवाउणी आ, जिन्हें साडे बच्चों नूं पंजाबी सिखाउणी, गुरुआं दा इतिहास सिखाउणा, बाबा बंदा सिंह बहादुर दी जानकारी देनी आ, उह दिल्लीओं लिया के कोई बीबी बेदी आ उस नूं चेयरमैन ला दित्ता पंजाब स्टेट एजुकेशन बोर्ड दा। और हुण बाबा फरीद यूनिवर्सिटी जिहड़ी आ साडी सब तो प्रीमियर यूनिवर्सिटी आ, मेडिकल कॉलेज आ, उत्थे जिहड़ा इन्हां ने डॉक्टर राज बहादुर दी तोहीन करके तो मिनिस्टर ने कढ़िया सीगा उहनूं हटाउण तों बाद, इन्हां ने हुण जिहड़ा भर्ती कीता वाइस चांसलर, इन्हां नूं कोई पंजाब चों चंगा बंदा नहीं लभदा। जिहड़ा पैनल बनिया सीगा उहदे च PGI दा एक हैड ऑफ न्यूकलियर मेडिसिन प्रोफेसर बलजिंदर सिंह, एक शायद सैक्टर 32 चों हॉस्पिटल सीगा डॉक्टर कक्कड़ पंजाब दे रहिण वाले, एक पटियाले दा कोई एमिनेंट डॉक्टर सीगा, किसे नूं नौकरी नहीं दित्ती, ते दिल्लीओं लिया के, मैं उहदा नाम ही भुल गया उस बंदे दा, वो जिहदा कोई लैण देण नहीं, जिहदा कोई सरोकार नहीं पंजाब दे नाल, उहनूं पंजाब जिहड़ी साडी बाबा फरीद यूनिवर्सिटी आ उत्थे लिया के उन्हों वाइस चांसलर साढ़े सिर के उत्ते बिठा दिता। कि इसलिए पंजाबियों ते आम आदमी दे वर्कर्स नूं पुछना चाहुंदा, इसलिए वोटां पवाईआं साढ़े तो तुसीं, तुहानूं किसे नूं मौका दित्ता, तुहानूं आ जिहड़ा लख लख रुपए दी डायरेक्टर पब्लिक रिलेशन डिपार्टमेंट, की तुसीं सोशल मीडिया दे सारी गल करना नहीं जाणदे? झाड़ू दे वर्कर्स नूं पुछना चाहुंदा मैं, तुहाडी वारी कदी नहीं आवेगी? तुसीं सिर्फ जुत्तियां खाण लई ते दरियां चक्कण लई ते पोस्टर लाउण लई तुहानूं रख्या गया वा? एडा भारी वितकरा साढ़े नौजवानों के नाल, कि सरकार बन गई हूँ पुछण वाला ही नहीं गा, और एडा झूठ बोल रहे ने नित दिन। भगवंत सिंह मान इदा फोटो ला दिंदा अपनी, एक मिनट ऐ करके, आ पहली गल तो बड़ी एरोगेंट फोटो आ, एक चीफ मिनिस्टर सारे बोर्डा चला के, मैं कल मानसा जा रहा सी, लाई पंजाब भ्रिष्टाचार मुक्त कर दिता, लै भी अपने दिल ते हथ रख के सहु खा के कहीं भगवंत सिंह मान कि भ्रिष्टाचार मुक् गया पंजाब, बिल्कुल जिन्ना पहला भ्रिष्टाचार से उदनों चा उन्होंने कोई एक अद्धा गुणा वध होगा घटिया नहीं, सारा पूडा गमाडा, कोई चेंज ऑफ लैंड यूज, कोई सर्टिफिकेट लेना, कोई प्रवानगी लेनी, कोई बिल्डर ने काम लेना 100% पुलिस स्टेशन तहसीलों सारे। और फिर कहते जी असी जाके स्टिंग ऑपरेशन कराया करो, लै मैं माड़ा जहा मैं कैमरा लैके राज SDM के दफ्तर गया से भुलाथाड़े दे, उदन है नहीं सीगा मैं कहड़ा कोई कोई चोरी फड़नी सी, मैं सिर्फ लोगों को दसना सीगा कि आ साडे जिहड़े फसलों का नुकसान होया सी पिछली कणक का, कि आ साडा मसला, मैं SDM नूं मिलना, SDM हाजिर नहीं गा, मेरे ते FIR दर्ज कराती सी। और किड्डा झूठ बोल रहे पिछले दिन ही, आ किड्डे वड्डे पद्धर दे उत्ते हड़ आए पंजाब दे उत्ते, असीं तां जी कल्ली कल्ली मुर्गी दा कल्ली कल्ली बकरी दा असीं हरजाना देंगे, जिहड़े मगरले हरजाने ने, जिहड़ा साडा उह नरमा तबाह होया मालवे दी धरती ते गुलाबी सुंडी करके, पिछली कणक पिछला झोना, अखे विसाखी तो पहला ही गुरद्वारियां दी तां लोड़ ही नहीं गी, असीं पहला ही तुहाडे विच पैसे पाते, कित्थे ने पैसे उह सारे? और हुण एक पासे
इन्हों का वित्त मंत्री ते मिनिस्टर कही जाते जी साढ़े को पैसे है नहीं गए असी केंद्र नूं 1500 करोड़ रुपए का नुकसान भर के भेजा वा तो भगवंत मान कही जाता इतने बैठा उस कैबिनेट मीटिंग तो बाहर निकल के सानू तो पैसा ही बहुत ज्यादा वा सानू तो किसी गल की घाट ही नहीं गई साढ़े को तो खजाना भरिया पिया वा इन्ना दोगलापन सरकार दे विच और एडा झूठ पर जाके केजरीवाल नूं खड़ा करदे हमने पंजाब को भ्रिष्टाचार मुक्त कर दिया है और सारे देश विच तुहाडे पैसे दे इश्तिहार लग रहे ने 750 करोड़ रुपया पंजाब का बजट रख्या होया मीडिया की मैनेजमेंट वास्ते चंडीगढ़ शुरू हो जाओ लेक रोड तो लैके थले सारा चंडीगढ़ मोहाली ट्राई सिटी इलेक्ट्रॉनिक बोर्ड लख लख डेढ़ डेढ़ लख रुपए का बोर्ड जिहड़ा रात नूं जगदा वा सारे एयरपोर्टां ते फोटोआं केजरीवाल ते भगवंत मान दीआं और साडा जहाज इधर हड़ आ रहे ने एक दिन सिर्फ पजामा लपेट के उत्थों मुड़ के केजरीवाल नूं लैके कदी कर्नाटका जा रहे जी कदी दिल्ली जा रहे जी मीटिंगां कदी बेंगलौर कर रहे ने मीटिंगां और इत्थे बस नहीं वॉट अबाउट वी आई पी कल्चर तुसीं कहिंदे सीगे जी असीं तां पेंशन आने ते जिहड़े सादे जे रेहड़ियां वालिआं नूं असीं मौका देंगे कित्थे गईआं तुहाडीआं रेहड़ियां ते कित्थे गए तुहाडे पेंशन तुसीं मेरा ख्याल तुहाडा 1000 बंदे का अमला भगवंत सिंह मान के परिवार के कोल और वड्डियां लैक्सस गड्डियां करोड़ां रुपए चलो भगवंत मान तो चीफ मिनिस्टर है ये तो अपनी गल तो मुकर के फिर भी VIP बन सकता वा पर इहदी माता इहदी भैण इहदी धर्मपत्नी सोने दे नाल लद्दियां होईआं सोने नाल लद्दियां इन्हां दे कोल 16 महीनों में इन्ना सोना कित्थों आ गया जी क्योंकि एफीडेविट मैं दिखाया सी तुहानूं उस दिन भगवंत मान के एफीडेविट में सिर्फ 9.5 तोले सोना दिखाया गया वा 9.5 तोलिआं तो 16 महीनों किलों के हिसाब नाल सोना और 1-1 करोड़ रुपए की मुंदरी ये कितों आया थोड़े को विजिलेंस दूजिया दुआले तो बहुत घुमाने हो मेरे खिलाफ 51 साल पुराना कट के तुम माल महकमे का साडे परिवार का अपना FIR दर्ज की है कि विजिलेंस थोड़ी भी जाँच करेगी कभी हाँ तुम लुको लो बचा लो कटारू चक बचा लो सरबजीत कौर माणूके बचा लो दीप कंबोज बचा लो जगदीप कंबोज बचा लो वो MLA जिन्हें पत्रकार के चपेड़ा मारियां सब को बचाओ बट द क्राइम इज़ नॉट गोइंग टू बी एबजॉल्व क्राइम कंटिन्यूज टू बी देयर जिहड़ा कटारू चक ने गुनाह किया उहदियां वीडियोज़ पब्लिक डोमेन ते सरकार की फोरेंसिक लैब तो मंजूर शुदा पईआं ने पब्लिक डोमेन च मत समझना कि यह कोई राज जिहड़ा वा कोई यह सदियां चलना ये 2-2.5 साल की खेड है सिर्फ और उस तो बाद राज पलटा होगा राज तब्दील होगा और सबनों अकाउंट देना पवेगा जिदा तुम हूँ साढ़े पार्टी के आगुआ के मगर चढ़े हुए ना तो भी देना पवेगा सारा मत इदा ही समझते सी पुराने आगू भी असं जिन्ना मर्जी लुट लीए पंजाब में कोई पुछण वाला पुछण वाले बैठे ने और पूछा जाएगा सारों पर अज मैं थोड़े ना जो विश्वा सगा आ जड़िया साढ़े पंजाब के नौजवानों एडा भारी वितकरा हो रहा और सारिया नौकरियां बाहरले बंदियां दित्तियां जा रही ये भगवंत मान नूं इहदे बारे दसना चाहिए लोगों को भी क्यों नौकरियां दे रहा वा कौन तेरे तो दवा रहा चीफ मिनिस्टर तू आ कि कौन आ ये तुहानूं आप दसना पवेगा ये लोग जानणगे पुछणगे और जिन्नियां गल्लां पब्लिक डोमेन च ओपोजिशन लैके आउंदी तुसीं किसे गल दा उत्थे जाके जवाब नहीं दे और मैनूं दुख मीडिया ते अफसोस बहुत है कि जिहड़ियां गल्लां पुछण वालियां ने मीडिया दे किसे मीडिया ने भगवंत मान नूं ड्रग्स ते क्वेश्चन किया किसी मीडिया ने कहा कि तुसी गैर पंजाबियों नूं राज्यसभा तो लैके पंजाब दीआं नौकरियां दित्तियां किसी मीडिया ने पूछा कि तुहाडीआं औरतां इन्ना गहने ना लद्दियां ते सरकारी अमले का दुरइस्तेमाल क्यों कर रहीआं किसी मीडिया ने पूछा कि तुसी हज़ारां आदमी सिक्योरिटी ते VIP ते साडे जहाज़ का इस्तेमाल क्यों कर किसी ने नहीं पूछा सिर्फ एक पासों आउंदा जिहड़ी गल उहनां नूं सिखाई हुंदी मीडिया नूं ताहीओं मैं कुछ मीडिया नूं बिकाऊ लेबल कीता सारे नूं नहीं बहुत अच्छे 22-25 चैनल इकट्ठे होए ने मालवे की धरती ते मैं उन्होंने नाल हाँ और वो पंजाब के लोगों के नाल इस करके मैं उन्होंने नाल हाँ परंतु मैं तुम्हें सब कुछ कहना चाहता कि ठीक है असी वोटा पाती सरकार बनाती पर इन्होंने झूठे झांसियां नहीं आना चोणा फिर आनिया ने समा फिर आएगा तुहाडे कोल इन्हां दी झूठियां गल्लां ना सुनो ये झूठ बोलन सोशल मीडिया प्रचार करन सरकारी पैसे का दुरइस्तेमाल करके एक पबलिसिटी वाली पार्टी है इस तों अलावा इन्हां दा कुछ नहीं है और मैं तुहाडे जरिए यह पुछना चाहना भगवंत मान नूं कि तेरे कोल कोई जवाब है कि तू पंजाब दे नौजवानों नूं नौकरी क्यों नहीं दे रहा ते हरियाणा ते राजस्थान ते हिमाचल वालों नूं क्यों दे रहा गल्लां तो होर बहुत ने होर बहुत करन वालियां तुहाडे नाल ताहीओं मैं वो बिल लिया रहा सीगा कि हिमाचल और राजस्थान की तर्ज ते साडा इत्थे कोई वोटर ना बन सके इत्थे कोई आण के झटपट मालिक ना बन सके लेकिन उस बिल का भी इन्हां ने निरादर किया इन्हां ने कोई गल नहीं समझी क्योंकि मेरा हिसाब नाल इन्हां नूं पंजाब ते पंजाबियां ते अपनी धरती दे नाल इन्ना प्यार नहीं गा जिन्ना दिखाते हैं और इन्हों कंट्रोल करने वाले इन्हों के आका जड़े ने दिल्ली बैठे हैं तो सब का मेरे नाल जुड़न वास्ते धन्यवाद बहुत बहुत शुक्रिया।